ये वीडियो इंटरनेट पे बहुत वायरल हो रही है, जिसमें हेलीकॉप्टर से नोटों की बारिश की जा रही है। बट आखिर क्यों? कहीं इसमें प्रोफेसर का हाथ तो नहीं? ऐसा कुछ भी नहीं है। ये वीडियो चेक रिपब्लिक की है, जहां कामिल बार्तोशिक इन्फ्लुएंसर ने एक गेम रखी। गेम में पार्टिसिपेट को उनकी फिल्म में एक हिडन सीक्रेट ढूंढना था और जो करेक्ट आंसर देता उसे $1 मिलियन मिलते। बट कोई भी करेक्ट आंसर ना दे पाया, तो फिर कामिल बार्तोशिक ने डिसाइड किया कि वो सारा पैसा ऑल पार्टिसिपेट में बांट देंगे। तो बस फिर ऑल पार्टिसिपेट को एक मखसूस जगह पर बुलाया और सारा पैसा हेलीकॉप्टर के जरिए उड़ा दिया। अरे यार, अगर मैं होता तो 1 सेकंड में सीक्रेट ढूंढ लेता। चुप कर बे कुत्ते।